सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Redmi Note 13 Pro Plus के फ़ोन में वॉल्यूम कम आ रहा है, उसको बढ़ाना चाहते हो अपने आवाज़ को, तो कैसे बढ़ाओगे इस वीडियो में लाइव प्रूफ बताएंगे। अगर हमारे वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सेटिंग को ओपन करना, ऊपर की तरफ आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। सॉरी गाइस, यहाँ सर्च का आइकान देखने मिलेगा, यहाँ से डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हो। यहाँ पे सर्च का आइकान है, यहाँ पे सर्च करने का है MONO मोनो। यहाँ पे जैसे सर्च करोगे मोनो का ये फर्स्ट वाला ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करोगे तो फर्स्ट मोनो का ऑप्शन है, इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करने के बाद यहाँ पे आवाज़ कम कर सकते हो और बढ़ा सकते हो। जहाँ भी आपको परफेक्ट आवाज़ लगे ले जाके वहाँ पे छोड़ देना है और कुछ भी नहीं करना है। इसी तरह से अपने फ़ोन की आवाज़ वॉल्यूम आवाज़ बढ़ा सकते हो। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए।